وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سب حضرات عبادت کی نیت سے ایک بار نماز والا درود پاک تلاوت کر لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی شکل میں انسانوں پر بالخصوص اور تمام مخلوقات پر عام طور پر اپنی سب سے بڑی رحمت فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ عظیم الشان ہے، ان کی عظمت کی، ان کی صفات کی، ان کے خزانوں کی کوئی حد نہیں ہے، لیکن مخلوقات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جس رحمت کو سب سے بڑا بنایا ہے وہ محمد پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت ختم ہو گئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بنانے کے بعد، یہ مطلب نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی لامحدود ہیں، ان کی رحمت کی کوئی حد نہیں ہے، لیکن واقعہ یہ ہے، ہوا یوں ہے کہ جتنی رحمتیں اللہ نے تخلیق فرمائی ہیں ان میں کوئی رحمت محمد پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لامحدودیت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے محدود نہیں ہوئی، اللہ اپنی جگہ پر لامحدود ہی ہیں، لیکن ایسی عظیم الشان رحمت اور کوئی بنائی نہیں، اور کہہ دیا کہ آئندہ بھی نہیں بنائیں گے، سب سے بڑی رحمت یہی ہے۔ اسی وجہ سے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، ہم نے آپ کو جو بھیجا ہے اس بھیجنے کا مقصد اس کے سوا اور کچھ ہے ہی نہیں کہ آپ رحمت ہیں سب کے لیے۔ چونکہ آپ کو ہم نے سب سے بڑی رحمت بنایا تھا اس لیے آپ کو بھیجا تاکہ آپ کے ذریعے سے ہم لوگوں پر رحم فرمائیں۔ پھر اس رحم فرمانے کے مختلف مدارج ہیں، مختلف شکلیں ہیں، مختلف پہلو ہیں، مختلف درجے اور رتبے ہیں۔ مثال کے طور پر انسان کی سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ وہ اپنے خالق و مالک سے، جس سے اس کی تمام ضرورتیں پوری ہونی ہیں، اس ذات کو پہچان لے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کی اس سب سے بڑی ضرورت کو سب سے پہلے پورا فرمایا۔ اگر محمد پاک علیہ الصلوۃ والسلام نہ ہوتے تو کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ پہچان سکتا، کم از کم ہمارے زمانوں میں۔ یہ ضرور ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بہت سے انبیاء کا سلسلہ چلا، اور انبیاء اور رسل کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ہی پہچان کرانے کے لیے بھیجا تھا، لیکن میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، مختصراً عرض کرتا ہوں، اہل السنہ والجماعہ اور اہل اسلام تقریباً سب کے سب اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ سارے کے سارے انبیاء اور رسل جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ہوئے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک، سب کے سب نبیوں اور رسولوں کی نبوت اور رسالت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے پر موقوف ہے۔ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، تفصیل سے بیان کر چکا ہوں، قرآن شریف کی وہ آیت بھی پیش کر چکا ہوں جس سے اہل السنہ نے یہ عقیدہ بنایا ہے۔ دنیا کے اندر جو خیر ہے محمد پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطے سے، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات کے ساتھ دنیا کے اندر کوئی تبدیلی کر سکتے ہیں، حکم صرف اللہ کا ہے، اللہ ہی تبدیلی کرنے والے، لیکن ہوا یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے راستہ یہ بنایا ہے۔
हुआ यूं है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत मुतलका, अपनी रहमत लामहदूदा को जाहिर यूं फरमाया कि मोहम्मद पाक अलैहिस्सलाम के जरिए से हुआ है वो सब कुछ। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ने अपनी रहमत को अपने मखलूक तक पहुंचाने के लिए जब हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली का इंतखाब फरमाया तो इस रहमत के मुख्तलिफ पहलू और मुख्तलिफ शक्लें हैं जिससे हम मुस्तफीद और लुत्फंदोज़ होते हैं, जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हुजूर अलैहिस्सलाम के जरिए से अता फरमाई। सबसे पहले मैंने अर्ज किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी पहचान हुजूर अलैहिस्सलाम के जरिए से करवाई। दूसरे दर्जे में नबुव्वत और रिसालत का जो फ़ायदा हुआ है इंसानों को वो ये है कि उन्हें अल्लाह तबारक व तआला की पसंद और नापसंद का पता चला है कि अल्लाह तआला को क्या अच्छा लगता है और क्या अल्लाह तआला को बुरा लगता है। और इस वजह से चूंकि अल्लाह ताला अपनी मखलूक पर रहम फरने वाले हैं, अपनी मखलूक के साथ जुल्म करने वाले नहीं हैं, इस वजह से हमें ये पता चला कि जो अहकाम वो हमें देते हैं, जिन बातों के करने का हमसे मुतालबा और तकाजा करते हैं, जिन बातों से रुकने का हमसे तकाजा करते हैं, उनमें हमारा फ़ायदा होता है। बस ये एहसान हुआ कि हमारे फ़ायदे की चीज़ें हमें बता दें, वरना अगर उनमें हमारा नुकसान भी होता बिलफर्ज वल महाल, तो ऐसा मालिक जिससे इतनी नेमतें पहुंची हों बगैर इस्तेहकाक के, उसकी बात मानने में अगर कोई तकलीफ भी पहुंची हो तो ये गैर माकूल तो नहीं है, बिल्कुल माकूल है। एक आदमी एक जात की तरफ से इतने फायदे उठाए हैं, आज अगर उसकी वजह से कोई तकलीफ पहुंच जाए तो क्या फर्क पड़ता है। मौलाना रूम ने वाकया लिखा है मसनवी के अंदर कि एक गुलाम को उसके मालिक ने खरबूजा काट के खिलाया, तो वो खरबूजे का एक लुकमा जब उसने खाया तो ऐसी उसने खुद शुक्रिया अदा किया कि जनाब क्या लजीज खरबूजा है, और बहुत लुत्फ आया। और जैसे जैसे वो काट के देता जाए वो और उसकी तारीफ करता जाए और लुत्फ का और मज़े का इजहार करता जाए। वो आका को खुशी तो हो रही थी कि मेरी नेमत जो मैं इसको पहुँचा रहा हूँ उसको ये कबूल कर रहा है, उसको किसी अकाउंट में ला रहा है, उसको तस्लीम कर रहा है, उसका शुक्रिया अदा कर रहा है। लेकिन जब वो गुलाम ने बहुत ज़्यादा लुत्फ का इजहार किया तो आका ने सोचा कि मैं भी चख के देखूँ। जब उसने वो गुलाम से आखिरी काश आखिरी टुकड़ा खरबूजे का लेकर चखा तो वो शदीद कड़वा था। उसने कहा तुम तो मज़े मज़े की बातें कर रहे थे, ये तो खाने के लायक नहीं है। तो उसने कहा कि आज तक मीठे खाए थे और खुश रहा हूँ, आज अगर एक कड़वा खा लिया तो फ़ौरन शिकायत करता, मेरी गैरत ने गवारा नहीं किया। बिल्कुल अकल के मुताबिक है। एक मोहसिन की तरफ से लाखों करोड़ों बल्कि अनगिनत लाखों करोड़ों की गिनती तो रुक जाती है, अल्लाह की नेमतों की गिनती रुकती नहीं है। इतनी नेमतें उठाने, इतनी नेमतें हासिल करने के बाद अगर उसकी तरफ से कोई तकलीफ दे हुक्म होता तो उसको बजा लाना ऐन माकूल था, लेकिन ये उसकी मेहरबानी है, उसका फजल है और उसका हमारी कमजोरी की तरफ शफकत की निगाह है कि उसने हमें ऐसे अहकाम नहीं दिए जिनको बजा लाना नामुमकिन, ऐसे अहकाम नहीं दिए जिनके अंदर हमारा नुकसान हो, ऐसी चीज़ों से नहीं रोका जिनमें हमारा फ़ायदा हो। वही काम करने को कहे हैं जिनसे हमारा फ़ायदा है, या तो बराहे रास्त और फौरन या ज़रा फासले से और ज़रा वक्त से, और उसी कामों से रोका है जिनमें हमारा नुकसान है, या तो अभी और फौरन या कुछ अरसे के बाद और कुछ वक्त के बाद और कुछ देर के बाद। बुनियादी तौर पर अहकाम इलाहिया अल्लाह सुबहानहु व तआला के ख़जाने में कुछ इजाफा करने के लिए नहीं है, और नवाही इलाहिया जिन चीज़ों से अल्लाह ने मना फरमाया है वो अल्लाह की मिल्कियत में किसी कमी के डर से मना नहीं किया। मशहूर हदीस है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से नकल करते हैं कि अल्लाह ने इरशाद फरमाया ऐ बनी आदम लव अन्ना अव्वलकुम व आखिरकुम, शुरू से लेकर आखिर तक जितने तुम हो सब के सब एक मैदान में इकट्ठे हो जाओ और बयक वक्त मेरी इताअत करो, मेरी बादशाहत में कुछ इजाफा नहीं कर सकते। और शुरू से लेकर आखिर तक सब के सब बयक वक्त एक मैदान में इकट्ठे हो जाओ, मेरी नाफरमानी करो, मेरी हुकूमत में कुछ कमी पैदा नहीं कर सकते। जो ऐसा मालिक हो वो लोगों से अगर कुछ चाहता है, उनको किसी बात का हुक्म देता है, तो इस वजह से कैसे दे सकता है कि इसमें उसका अपना कोई फायदा है या अपना कोई नुकसान का डर है। ये उसकी मेहरबानी हुई कि उसने हमें अहकाम दिए और इन अहकाम के नतीजे में हमारी फलाह का फैसला फरमाया। तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली का दूसरा बड़ा एहसान ये हुआ, और शायद ये दूसरा बड़ा मैं ऐसे कह रहा हूँ जैसे ये छोटी सी बात है,
हमारी पूरी जिंदगी के तमाम मसाइल का हल हमें बता दिया, हमने किन कामों को करके फलाह पानी है, कामयाब होना है, और किन कामों से बचकर फलाह पानी है और कामयाब होना है। इंसान के लिए मुसीबत, परेशानी और तकलीफ तो आएगी। कुरान शरीफ में अल्लाह सुभान व तआला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल इंसान इन्नका कादहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी। ए इंसान, अपने रब तक पहुंचने का वक्त जब तक नहीं आता तब तक तू मुशक्कतें उठाता रहेगा। हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बात को मज़ीद वज़ाहत से इरशाद फरमाया कि दुनिया के अंदर कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि वो हम किस्म कुदूरत से पाक है, मंतवी तौर पर। हाँ, शुक्र के साथ कह सकता है। अगर वो ये कहे कि यार जो कुछ मुझे मुयस्सर है वो इतना ज़्यादा है कि जो कुछ मुझसे फौत हो गया उसकी कोई हकीकत नहीं, ये तो ईमान की कैफियत है, ये तो शुक्र की कैफियत है। लेकिन अगर शुमार करना शुरू करे तो भाई जितनी भी लज्जतें हों आखिर मौत तो आ जाएगी, आखिर करीबी लोग तो तकलीफ में मुब्तला होंगे। मुझे कोई बीमारी नहीं है, मेरे वालिदैन तो बीमार हो जाएंगे, मेरे बुजुर्ग, मेरे दोस्तों को तो कोई गम पहुंच सकता है। तो इंसान कभी भी दुनिया के अंदर बेगम नहीं रह सकता। लेकिन असल बात यह है, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत का पैगाम मक्का में सुनाया तो आपने ये नहीं फरमाया था कि मेरी बात सुनो तो मजे ही मजे हो जाएंगे, ये नहीं फरमाया था आपने। वरना तो सैयदना बिलाल रजी अल्लाह अन्हु कभी मुसलमान ना होते, जिनको इस्लाम कबूल करते ही दुनिया की सबसे ज्यादा तकलीफें बर्दाश्त करनी पड़ी अपने जमाने में। हजरत यासिर, हजरत सुमैया, हजरत अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अन्हु, ये हजरात कभी मुसलमान ना होते। वो लोग जो इस्लाम का ऐलान करने से पहले मुअज्जज शहरी थे अपने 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 कबीले और अपने अपने खानदान के और अपनी अपनी कौम के, वो इस्लाम कबूल करने के बाद तकालीफ में पड़ गए। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम ये हरगिज़ नहीं था कि मेरी बात मानो और फिर मज़े करो। आपका पैगाम यह था कि दुनिया के अंदर मुसीबतें तो यूं भी हैं और वूं भी हैं, मेरी बात मानोगे तो इन मुसीबतों के बदले में तुम्हें अजर मिलेगा जो इन मुसीबतों की कुल्फत को दूर कर देगा। मेरी बात मानोगे तो इन मुसीबतों को बर्दाश्त करने की हिम्मत पैदा होगी, मेरी बात मानोगे तो इन मुसीबतों के साथ जिंदगी तुम्हारी पुरसुकून तर गुजरेगी उन लोगों के मुकाबले में जो मेरी बात नहीं मानते। कुरान शरीफ में इरशाद फरमाते हैं अल्लाह सुभान व तआला सूरह तौहा के अंदर फरमाते हैं कि मन अअरज़ा अन ज़िक्री फइन्ना लहू मईशतन ज़ंका, कि जो हमारे जिक्र से रूगर्दानी करेगा, जो हमारी याद से गाफिल हो जाएगा, जिसके दिल में हमारा इस्तेहजार नहीं होगा, उसकी जिंदगी तंग पड़ जाएगी, उसकी जिंदगी तंग पड़ जाएगी, उसकी जिंदगी में लुत्फ नहीं होगा। चुनाचे क्या होगा, एक के बाद दूसरी लज्जत, दूसरी के बाद तीसरी लज्जत, तीसरी के बाद चौथी लज्जत, और हर लज्जत चूंकि दुनियावी है लिहाजा वो खालिस तो हो नहीं सकती, चुनाचे उससे इंसान थक जाएगा, उससे इंसान का दिल भर जाएगा। अभी तक हमें अगर कुछ लज्जतों की तलब है इसलिए कि हमें पूरी तरह हासिल नहीं है। जहां पर पूरी तरह हासिल है वहां पर क्या है, दुनिया के चंद ममालिक हैं जहां पर खुदकुशी करना कानूनन जायज है, उनमें सारे ममालिक आप उठा के देख लें, तीन या चार ममालिक हैं, वो सब के सब वो हैं जहां पर तरक्की सबसे ज्यादा हो रही है, जहां पर लोगों के पास सबसे ज्यादा पैसा है। हम लोग मुल्तान के रहने वाले, गर्म इलाकों के रहने वाले, हम मुल्तान की तपिश से, गर्मी से भागकर पहाड़ों की तरफ जाते हैं कुछ दिन के लिए, जरा अच्छे मौसम में रहने के लिए कुछ दिन के लिए रह सकते हैं। इतने हमारे पास पैसे नहीं है कि अपना घर बार छोड़कर एक घर वहां बना ले, जब सर्दी आए तो इधर आ जाए, गर्मी आए तो उधर चले जाए। हम अपने रोजमर्रा जिंदगी से कुछ वक्त निकाल कर, और वो भी हम में से कितने लोग जो जा सकते हैं वो जाते हैं। लेकिन स्विट्जरलैंड तो दुनिया का सबसे खूबसूरत मुल्क है, सबसे अच्छे मौसम वाला, सबसे खूबसूरत पहाड़ों वाला, सबसे अच्छी वादियों, दरख्तों, नहरों और दरियाओं वाला मुल्क है। वहां पर पूरी दुनिया से लोग हिजरत करके आते हैं खुदकुशी करने के लिए। डेथ क्लिनिक्स, आप इसको जरा इंटरनेट पे कभी तहकीक करें, डेथ क्लिनिक का तसव्वुर है क्योंकि स्विट्जरलैंड ने डॉक्टरों को इजाजत दे दी है कि अगर कोई बंदा ये कहे कि मैं खुदकुशी करना चाहता हूं तो डॉक्टर उसको जहर का टीका लगा सकता है। चुनाचे पूरी दुनिया से कामयाब तरीन लोग, मैं तो स्विट्जरलैंड नहीं जा सकता, मेरे पास पैसे नहीं है। हमारे पास यहाँ मौजूद कितने लोग हैं जिनको वीजा मिलेगा और जो जा सकते हैं, जो स्विट्जरलैंड जा सकते हैं, जिनके पास कितना कुछ है, जिन्होंने दुनिया की सारी लज्जतें चख ली हैं, जिनके अंदर उनको कुछ मजा नहीं रहा, वो स्विट्जरलैंड जाते हैं और वहां पर डॉक्टर को पैसे देते हैं। डॉक्टर कहते हैं अभी हमारे पास टाइम नहीं है, लाइन लंबी लगी हुई है,
वहां पर बाकायदा होटल बने हुए हैं, इसको सुइसाइड टूरिज्म कहते हैं, खुदकुशी की सयाहत, जो लोग मरने के इंतजार में वहां पर कमरा लेकर रहते हैं कि मरने का वक्त आएगा, डॉक्टर हमें टीका लगाएगा, और उनके इंटरव्यूज मौजूद है। वजह यह है, हजरत मौलाना हसन साहब कुद्दसुल्लाह अली लाहौर वाले फरमाते हैं, इस दिल को अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत के लिए पैदा किया है, इसमें किसी और की मोहब्बत डालोगे तो ये तंग तो पड़ेगा। इस दिल को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने साथ जुड़ने के लिए पैदा किया, किसी और के साथ जुड़ोगे तो ऐसे ही है जैसे आप तीन स्विच वाले शू को दो स्विच वाली सॉकेट में घुसाने की कोशिश करें तो यही होगा, खराबी होगी, शॉर्ट सर्किट होगा, और शॉर्ट सर्किट हो रहा है। तो मोहम्मद पाक अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा एहसान ये है कि आपने उन अहकामात के साथ हमारी रहनुमाई फरमाई, जिन अहकामात के नतीजे में हमारे लिए दुनिया की कुदूरतों को बर्दाश्त करना मुमकिन हो गया। मैं यहाँ पर एक बात और वाज़े कर दूँ, मेरे कहने का मतलब ये हरगिज़ नहीं है, और हरगिज़ हरगिज़ ये नहीं है कि हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमान और आपकी लाई हुई बातों की तस्दीक इस वजह से करते हैं क्योंकि उसमें हमारा फ़ायदा है, ऐसा नहीं है। वाकया ये है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं इसलिए उनकी बात मानी जाएगी, ये अलहदा बात है कि फ़ायदा भी उसमें हमारा है, हम फ़ायदे की वजह से नहीं करते। जैसा कि पिछले 100 साल में तकरीबन 100 साल से ये कहा जाना शुरू हुआ कि लोगों ने खुदा को अपनी ज़रूरत के लिए घर रखा है, और जो लोग खुदा के मुनकिर हैं वो कहते हैं कि मुसीबत और मजबूरी में जब लोगों को कुछ नज़र नहीं आता तो वो खुदा को मान लेते हैं, ऐसा नहीं है। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपनी किताब के अंदर अपने बंदे उन लोगों को कहा है जो फिस्सर्रा वज़र्रा, खुशी में और तंगी में अपने रब को नहीं भूलते। जो खुशी में अपने रब को भूल जाए और तंगी में अपने रब को याद करे, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने उसको तो कुरान मजीद में इस्तेहज़ा का निशाना बनाया, वो तो फिरौन है, जिस वक्त उसके पास इख्तदार और इख्तियार था वो अल्लाह के बरगुजीदा बंदे सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और आपकी कौम पर हर तरह की ज़ालिमाना रविश के साथ हुकूमत करता रहा, और हत्ता इदा अदरकहुल ग़र्क़, और जब डूबने के करीब हुआ तो कहने लगा क़ाला आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल, अब मैं ईमान लाता हूँ कि उस खुदा के सिवा कोई माबूद नहीं है जिस पर बनू इसराइल ईमान लाए हैं। ये तो फिरौन है, ये तो मोमिन नहीं है। मोमिन तो होता ही वो है जो खुशी में और तंगी में अपने रब को ना भूले, और यही वो बात है जो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस मुबारक में इरशाद फरमाई। आप फरमाते हैं अजबन ले अम्र मुस्लिम और अजबन ले मुमिन, दो रिवायतें। मोमिन का मामला ताज्जुब के काबिल है, जब उसको इदा असाबहु खैरुन, जब उसको कोई भलाई पहुंचती है, फशकर अल्लाह, वो अल्लाह का शुक्रिया अदा करता है, अल्लाह की इस भलाई पहुंचाने की कदर करता है और अल्लाह के अहकाम की तरफ मुतवज्जे होता है, उसके दिल के अंदर कदरदानी का जज्बा पैदा होता है, अजरहुल्लाह, अल्लाह उसको इस पर भी अजर अता फरमाते हैं, मजीद नेमतों का मुस्तहिक बनता है। राशी में इरशाद फरमाया लेकिन शकर तुम लज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्रिया अदा करोगे, अगर तुम तस्लीम करोगे नेमत को, मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा करूँगा। और फरमाया कि अगर उसको कोई तकलीफ पहुँचती है और उस तकलीफ के पहुँचने पर वो अल्लाह सुबहानहु व तआला के दरबार में सब्र करता है और इस तकलीफ के दूर करने का तालिब होता है और अल्लाह से मांगता है कि मेरे साथ ये मुसीबत है, इसको दूर फरमा दे, तो अल्लाह इस पर भी उसको अजर अता फरमा दे। तो अर्ज करने का मकसद ये है कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का सबसे बड़ा नफा वो इस वक्त समझा जा सकता है मुसीबत के सामना करने में, और इस मफहूम को सिर्फ हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के साथ खास नहीं समझना चाहिए, बल्कि दीन बजाते खुद इंसान का सबसे बड़ा सहारा है। और इस बात को हमारे ज़माने के सबसे बड़े मुलहिद माहिर नफ्सियात कार्ल यूंग ने, ऑस्ट्रो हंगेरियन था, मर गया, मरे हुए भी उसको काफ़ी अर्सा हो गया, गालबन 70 की दहाई में मरा। कार्ल यूंग ने यह बात की है कि उसके ज़माने में फैशन था कि लोग खुदा का इनकार कर रहे थे। हमारे यहाँ तो फैशन चूंकि कुछ अर्से बाद आता है इसलिए अब हमारे यहाँ ये फैशन शुरू हुआ है, यूरोप में अमरीका में ये बात बहुत पहले पैदा हो गई थी, ख़ास तौर पर जंग अजीम डोम के बाद, जब करोड़ों की तादाद में लोगों ने लोगों को कत्ल कर दिया और इतनी बड़ी इंसानी तारीख की कत्लो गारत पहले कभी नहीं देखी गई थी, बल्कि मुअर्रिखीन ये कहते हैं कि इंसानी तारीख की सारी जंगों के सारे मकतूल मिलाकर दूसरी जंग अजीम दोम के 10% बनते हैं।
जिसमें करोड़ों लोगों को मार दिया गया, करोड़ों लोगों को, इतने पहले कभी नहीं मारे गए थे। ये तो अंदाजों की बात है, मालूम नहीं कितने लोग पहले मर चुके होंगे, लेकिन लिखी हुई तारीख के अंदर इतना बड़ा हादसा, इतना होलनाक वाकया नहीं हुआ, जहां एक एक दिन में एटम बम गिराकर 4-4 लाख लोगों को भून दिया गया जिंदा, उससे बड़ा वाकया संगीन और बुराई वाला नहीं हो सकता। चुनाचे दूसरी जंग अजीम के बाद यूरोप के लोगों को अपने आप पर शक, अपनी मानी हुई हर बात पर शक, अपने अकीदे पर बेतमिनानी, अपने अकल, अपनी मंतिक, हर चीज पर उनको शक पैदा हो गया। यार हम तो समझते थे कि हम बहुत अकलमंद, पढ़े लिखे और बड़े समझदार हैं, हमने इतने सारे लोगों को मार दिया और किस लिए मारा? यानी आप अगर तारीख सियासत, सारी सियासी अफकार और नजरियात की तारीख पढ़ना चाहें तो इंसान को सवाल पैदा होता है कि यार ऐसी कौन सी मुकद्दस चीज थी जिसके खातिर लड़ रहे थे और अभी तक मुझे नहीं पता। और उन चीजों को अगर आप देखें, मैं इसलिए ये कह रहा हूं क्योंकि मेरे नजदीक वो मुकद्दस नहीं, मेरे नजदीक वो घटिया ख्यालात हैं, वो सतही बातें हैं जिनकी खातिर करोड़ों लोगों के कत्ल कर दिया गया, उनकी लाशों को जला दिया गया, उनके वजूद को मिटा दिया गया, पूरी की पूरी आबादियां मलियामेट कर दी, पूरे के पूरे शहर को भस्म कर दिया, किस लिए? तो यूरोप के अंदर और पूरे मगरिब में, जिसको आप यूरोप कहिए या अमरीका कहिए, ऑस्ट्रेलिया कहिए, मगरिब जहां जहां तक था उस वक्त और जहां जहां तक अब है, जंग अजीम दोम के बाद अपने अकायद और नजरियात पर अदम इत्मीनान पैदा हुआ। चुनाचे मिसाल के तौर पर यहूदियों के बारे में ये कहा जाता है कि जब जर्मनी में कंसंट्रेशन कैंप्स के अंदर यहूदियों के लगभग 20 लाख 30 लाख 40 लाख, जितना उनका दावा है, फर्ज कर लेते हैं 40 लाख ही, 40 लाख लोगों को ओवन में, भट्टियों में, तनूरों में जलाकर राख कर दिया गया। मरने से पहले उनके कपड़े उतार लिए जाते थे, उनके बाल मूंड लिए जाते थे कि बाल इंडस्ट्री में किसी जगह काम आ जाएंगे, कपड़े किसी और के काम आ जाएंगे, और उनको मादरजात भट्टियों में बंद करके और उनको सबको गैस के साथ पहले मार देते थे और उसके बाद उनको जलाकर राख कर देते थे। तो उसके बाद यहूदियों में एक बहुत बड़ी तादाद में तहरीक चली खुदा के इनकार की, और खुदा के इनकार की जो तहरीक थी उसका बुनियादी फलसफा ये था कि खुदा अगर है तो फिर हमारे साथ इतने सारा जुल्म क्यों हो गया, अगर खुदा है तो हमारे साथ इतना बड़ा जुल्म क्यों हो गया। मैं अर्ज करूं कि एक मुसलमान ऐसे कभी नहीं सोच सकता, इसलिए कि हमारे पैगंबर का, पाक पैगंबर का पाक नवासा हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु जालिमों ने शहीद कर दिया, हम ये नहीं सोच सकते कि अल्लाह ने उनको क्यों नहीं बचाया। अल्लाह ने उनके दर्जे बुलंद किए, इसलिए कि हम दूसरी दुनिया पर यकीन रखते हैं, इसलिए कि हमारे नजदीक एंड ऑफ स्टोरी यहां नहीं है, आगे कहानी बाकी है। हम समझते हैं कि असल बदले की जगह वो है, हमारे मुकद्दस पैगंबर जो हमारे अकीदे के मुताबिक कायनात की तखलीक की वजह है, जो पूरी कायनात में अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब है, आपके जिसमें अतहर पर जालिमों ने वार किए, आपको जहर भी पिलाया गया, आपके दांत भी शहीद किए गए, आपको इतना भूखा रहना पड़ा कि आपको पेट पर पत्थर भी बांधने पड़े, हमारे ख्याल में ये आपकी तकरीम थी, आपके साथ अल्लाह ने ज्यादती नहीं की। मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, तेरे रब ने न तुझे छोड़ा है और न तुझसे नफरत की है, हमारा अकीदा ये। तो कार्ल यूंग की मैं बात कर रहा था, बात करके बाद मुकम्मल करता हूँ। यूंग ने दूसरी जंग अजीम के बाद अपने फलसफे को, माहिर नफ्सियात था, उसकी नफ्सियात इस वक्त दुनिया के अंदर जो नफ्सियात है वो तीन बड़े मकतब फिक्र हैं, उनमें से सबसे पहला और सबसे बड़ा मकतब फिक्र जो है वो यूंग और उसके उस्ताद सिगमंड फ्राइड का बनाया हुआ है। तो यूंग ये कहता था अगरचे खुदा नहीं है, दुनिया के अंदर कोई खुदा नहीं है, आप अंदाजा करें कैसा इल्हाद है और कैसा जाहिलाना बात है, अगरचे दुनिया में कोई खुदा नहीं है लेकिन हमें खुदा को मानना चाहिए ताकि हम पागल ना हो जाएं। अगर कोई शख्स पागल नहीं होना चाहिए तो उसको खुदा को तस्लीम करना चाहिए। मैं अर्ज करूं इस बात के दो पहलू, एक बात तो ये कि इससे ये अंदाजा होता है कि खुदा की जरूरत कितनी ज्यादा है, नंबर एक। दूसरा पहलू ये कि ये कितनी जाहिलाना बात है, अपने आप को ये कह रहे हो कि खुदा नहीं है लेकिन मैं खुदा पर यकीन करता हूं, जब भी तो पागल हो रहे हो, जब भी तो ऐसा वाक्य। और पागलपन का क्या मतलब है कि इंसान को जो नॉर्मल चीजें हैं वो अच्छी ना लगने लगे, उनके अंदर मजा ना आने लगे। चुनाचे पाकिस्तान की और अमेरिका की आबादी में 10-1 करोड़ का फर्क है तकरीबन, पाकिस्तान की आबादी 20 करोड़ के आसपास होती है, अमेरिका की 30 करोड़ के आसपास है। पाकिस्तान में कुल मिला के कोई 80-90 हजार कैदी हैं और अमेरिका में लगभग, अगर मैं भूल नहीं रहा, तो 26 लाख लोग जेलों में बंद है क्योंकि उनको दुनिया की किसी चीज में मजा नहीं आ रहा। भाई वहां पर तो सब कुछ मुयस्सर है, हमारे लोग पैदा होते हैं तो ख्वाब देखना शुरू करते हैं किसी तरह मगरिब में चले जाएं, वहां पर लोग क्यों जेल में जा रहे हैं, वहां पर लोग क्यों जुल्म कर रहे हैं। यहां पर हमें लोग बताते हैं कि दुनिया के अंदर
खासतौर पर मार्क्स के फॉलोअर्स ने हमारे यहाँ खासतौर पर पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर, कम्युनिस्टों ने हमें यह समझाया कि दुनिया में जुल्म इस वजह से क्योंकि वसाइल थोड़े हैं। अगर लोगों के पास पैसा होगा तो चोरी नहीं करेंगे। भाई अमेरिका के पास तो दुनिया में सबसे ज्यादा पैसा है, वहां पर क्यों लोग कत्लो गारत कर रहे हैं, वहां पर क्यों चोरी चकारी हो रही है, वहां पर लोग क्यों बंद हैं। अभी 2 हफ्ते पहले की बात है, अदनान सैयद नाम का एक लड़का था, 17 साल का लड़का था, स्कूल में पढ़ता था, उसकी हम जमात एक गुम हो गई। गुम होने के बाद 2 हफ्ते बाद वो मिली, अमेरिका के अंदर पढ़ता था, मुझे नाम भूल गया, गलवन टेक्सस में या ह्यूस्टन में था अगर मैं भूल नहीं रहा था। उसको पुलिस ने पकड़ के जेल में डाल दिया। 22 साल बाद अब वो निकला है, पुलिस को पता चला कि इसके खिलाफ केस मजबूत नहीं था। लोग वहां पर क्यों कत्ल गारत करें? फर्ज कर ले अदनान ने कत्ल नहीं किया था, किसी ने तो कत्ल किया था, लोग वहां पर क्यों जंग कर रहे हैं जबकि सब दुनिया की जन्नत तो बना चुके हैं, वो दुनिया की जन्नत तो बन गई। शायद इसकी वजह यह हो कि दुनिया में जन्नत बन ही नहीं सकती, शायद इसकी वजह यह हो कि जन्नत वही है जो हमारे रब ने आखरत में बनाई, शायद इसकी वजह हो जो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, आपने इरशाद फरमाया दुनिया सिजनुल मुमिनी व जन्नतुल काफिर, दुनिया मोमिन का कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। और हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के मलफूजात में 34 नंबर मलफूज है, गालबन या 38 नंबर है अगर मैं भूल नहीं रहा तो, हजरत ने इस हदीस की अजीब तशरीह फरमाई है। हजरत फरमाते हैं कि देखो दो लफ्ज आए, एक दुनिया के लिए और एक आखरत के लिए, दुनिया को कहा जेल और आखरत को कहा जन्नत, और दो लोग, दो जमातें बयान की हैं, एक अहले ईमान की और एक अहले कुफर की। अहले ईमान के लिए बताया कि दुनिया जेल है और अहले कुफर के लिए बताया कि आखरत जेल है और दुनिया जन्नत है, उलट हिसाब। तो फरमाया कि जन्नत और जेल होती क्या है? फरमाया कि जेल वो चीज होती है जहां पर किसी को दूसरों के बनाए हुए कवानीन के मातहत रहना पड़े, और मोमिन जो है वो इस दुनिया के अंदर अल्लाह के बनाए हुए कवानीन के मातहत रहने वाले को कहते हैं। वो शख्स जो अपने आप को अल्लाह के बनाए हुए कवानीन का पाबंद समझता है उसी को मोमिन कहते हैं। मोमिन है ही वो जो ये कहता है कि भाई मेरा रब जो कहता है वो दुरुस्त है, हाँ मेरा अमल गलत हो सकता है। जाहिर है हमारा अकीदा ये नहीं है कि गुनाहगार काफिर है, हरगिज ऐसी बात नहीं है, गुनाहगार भी मोमिन होता है। मोमिन वो है जो अल्लाह की बताई हुई बात, मोहम्मद पाक अलैहिस्सलाम की पहुंचाई हुई बात, उसको दुरुस्त मानता है अपने दिल की गहराई से, चाहे उसके खिलाफ अमल करता हो। अगर उसके खिलाफ अमल करता है उसके अमल में कोताही है, लेकिन उसका मानना दुरुस्त है, उसका अकीदा दुरुस्त है। तो जो आदमी, जो इंसान अल्लाह के बनाए हुए कानूनों के मातहत रहता है, गोया वो एक निजाम पाबंदी में रह रहा है, पाबंदियों का एक मुकम्मल निजाम है उसके अंदर, उसको रहना है, ये नहीं करना, वो नहीं करना, ऐसे करो, वैसे करो, ऐसे तो जेल में होता है। और जन्नत क्या होती है? जन्नत वो होती है जहां पर इंसान जो चाहे वो करे, जिस जगह पर ख्वाहिशें पूरी की जाए उसको जन्नत कहते हैं। तो मौलाना इलियास साहब ने अजीब बात फरमाई, फरमाते हैं कि अगर हम यहां पर अपनी ख्वाहिशें पूरी करने लग जाए तो हमने इसको जन्नत बना लिया, जिसको हमारे रब ने हमारे लिए जन्नत नहीं बनाया था। अगर हमने अपनी ख्वाहिशें पूरी करनी शुरू कर दी तो दो बातें हुई, पहली बात यह कि हमने इसको जन्नत बना लिया, हमारे रब ने इसको हमारे लिए जन्नत नहीं बनाया। दूसरी बात यह हुई कि हमारे रब ने इस जगह को काफिरों के लिए जन्नत बनाया था कि तुम करो अपनी ख्वाहिशें पूरी, तुमसे हम बाद में निपटेंगे, तुम्हारे साथ हिसाब किताब का मामला बाद में होगा। अगर हम भी यहां पर जन्नत बनाने लग गए तो हमने काफिरों की एक चीज को छीन लिया, जो चीज अल्लाह ने काफिरों को दी थी जन्नत के तौर पर उसको हमने छीन लिया, और इस सूरत में हम गासिब हुए, हम जालिम हुए, हमने उनकी चीज पर कब्जा कर लिया। और अगर जालिम और मजलूम में, गासिब और मकसूब में टकराव होगा तो अल्लाह तबारक व तआला गासिब को सजा देंगे कि हमारी है नहीं, हम क्यों ले रहे हैं, हमारी तो अगली है, हमारा तो अगला घर है जिसको हमने इख्तियार करना है। तो मैं अर्ज करूं कि बुनियादी बात हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की जरूरत की और अहमियत की ये है कि यही वो दीन है जिसकी वजह से इंसान इस दुनिया में बाकी रह सकता है, अपनी इनफरादी हैसियत और हालत में भी और अपनी इज्तिमाई और मुआशरती हालत में भी। इसके बगैर इंसान का जिंदा रहना मुमकिन नहीं है। और ये बात हवाई बात नहीं है, ये बात ऐसे कहने की बात नहीं है, हमारे जहन में फौरन आए जो लोग काफिर हैं वो मर जाते हैं, हाँ मर जाते हैं इनफरादी तौर पर या इज्तिमाई तौर पर, और उसकी बहुत सारी मिसालें हैं और उसके बहुत सारे अहवाल हैं। इस वक्त मगरिब के अंदर अगर आप वहाँ के मुफक्किरीन और अहले फ़लसफ़ा को पढ़ें, दूसरी जंग अजीम के ज़माने से ओसवर्ल्ड स्पेंगलर की किताब मेरे जहन में आती है, और अब ताज़ा तरीन किताब है नेओमी और एस्केस की,
मुस्तकिल ये कह रहे हैं कि मगरिब मर रहा है, डिक्लाइन ऑफ वेस्ट, डिक्लाइन ऑफ वेस्ट, मगरिब का जवाल, मगरिब खत्म हो रहा है, मगरिब खत्म हो रहा है। हमारे एक दोस्त बहुत एहतमाम के साथ, उनको बहुत ज्यादा शौक था अमरीका जाने का, उन्होंने एक दफा आकर हमें बड़े रश्क आमेज लहजे में, जिसमें राल भी बह पड़ती है कभी कभी, उस लहजे में आकर बताया, यार अमरीका की एक नई मुझे पॉलिसी पता चली है। मैंने कहा क्या? आप वहां पर $500,000 इन्वेस्ट कर दें प्रॉपर्टी के अंदर या बिजनेस के अंदर, तो वो आपको ग्रीन कार्ड दे देते हैं, रिहाइश दे देते हैं, ₹5,00,000 दो और वहां पर रहने लग जाओ। वैसे हमें वीजा नहीं देते, अगर $500,000 दो तो वो आपको रिहाइश दे देते हैं मुस्तकिल। मैंने कहा देखो यार, वो वैसे तुम्हें वीजा नहीं देते क्योंकि तुम उनको अच्छे नहीं लगते, लेकिन भूखे इतने हो चुके हैं कि जो ₹5,00,000 दे दे उनको, अच्छा लगे या ना लगे उसको घर बिठा लेते। वो जो इतने भूखे हैं कि अपने नापसंदीदा लोगों से पैसे ले लेके उनको घर बिठा रहे हैं, तुम उनको कामयाब कह रहे हो और उनके पास जाना चाहते हो और उनके साथ मिलना चाहते हो और उनके हलाकत के अंदर हलाक होना चाहते हो। अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ से ये अजाब है कि इंसान की अकल खत्म हो जाए। और अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की बारगाह में हमारी ये दुआ है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के मुताबिक, اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه। ऐ अल्लाह हकीकत को हकीकत दिखा और उसके पीछे चलने की तौफीक अता फरमा, और जो चीज़ बातिल है उसको बातिल ही दिखा और उससे बचने की तौफीक अता फरमा। वा आखिर दुआवाना अनिल हमदुलिल्लाह।